वामन मेरी दूसरी आंख ना पुड़ दे, जल पात्र की नली से बाहर आ गए। और फिर जैसे अंजलि में जल लिया और बलि राज ने संकल्प किया और तब भगवान ने विराट रूप धारण कर लिया। प्रभु ने एक पग से पृथ्वी लोक को व्याप्त किया, दूसरे से ब्रह्मलोक को, और तीसरा पग रखने के लिए स्थान नहीं मिला। प्रभु ने कहा, बलिराज फिर गए ना अपने वचन से? बलिराज ने हाथ जोड़ लिए, नहीं प्रभु। बलिराज अपने वचन से नहीं फिरा। पदम तृतीय कुरु शीर्षणिंग में निजं, आप अपना तीसरा पग मेरे इस अभिमानी मस्तक पर रखिए प्रभु। आपके तीसरे पग के लिए भी स्थान है प्रभु। ये अहंकारी मस्तक, ये अभिमानी मस्तक, मैंने अपना वचन पूरा किया प्रभु, मैंने अपना वचन पूरा किया। लेकिन बलिराज तीसरे पग के योग्य धरती नहीं दे पाए। प्रभु ने वरुण पाशों से बांध दिया। प्रभु ने कहा, बलिराज जानते हो मैंने ऐसा क्यों किया? तुमने अपने जीवन का प्रारंभ बहुत सुंदर किया था, लेकिन जब तुम जीवन के दोराहे पर पहुंचे तो तूने उस मार्ग का चयन किया जो प्रहलाद का मार्ग नहीं था, हिरण्यकशिपु का मार्ग था, जिसके दमन चक्र को रोकने के लिए मुझे नृसिंह रूप भी धारण करना पड़ा। तुमने हिरण्यकशिपु वाले मार्ग का चयन किया। तुम्हारे अंदर इतना अभिमान, इतना अहंकार। तुम्हारे अभिमान को तोड़ने के लिए बलिराज मुझे ये लीला रचनी पड़ी, मुझे ये खेल खेलना पड़ा। ये सारी दुनिया क्या है? तमाम दुनिया है खेल मेरा, मैं खेल सबको खिला रहा हूँ। मैं तड़पाता, मैं मिल जाता, मैं ही सीमा लगा रहा हूँ। सुख दुख है एक सीमा रेखा, नहीं किसी ने झांक के देखा। मैं मिटा दूँ पल में संकट, मैं ही संकट बढ़ा रहा हूँ। मैं चाहूँ तो मिल जाऊँ पल भर की तलाश में, ना मिलूँ तो ना मिलूँ जन्मों की फरियाद में। मैं तड़पाता, मैं मिल जाता, मैं ही सीमा लगा रहा हूँ। तमाम दुनिया है खेल मेरा, मैं खेल सबको खिला रहा हूँ। कहीं चांद तारों की सुलझन है, कहीं आंधी तूफान की उलझन है। मैं सारी सृष्टि का सर्जक हूँ, मेरी इच्छा से मौसम है। सावन बनकर मैं ही बरसता, कहीं पतझड़ बनकर सूखा रहा हूँ। कहीं सूर्य बन चमक रहा हूँ, कहीं जंगल बस्ती बसा रहा हूँ। तमाम दुनिया है खेल मेरा, मैं खेल सबको खिला रहा हूँ। कोई भूख से पीड़ित था इतना कि हनन स्वयं का कर गया। कोई माल बटोरता रहा उम्र भर, तिजोरियों में भर गया। मैं चाहूँ तो बना दूँ राजा, रंक भी मैं ही बना रहा हूँ। तमाम दुनिया है खेल मेरा, मैं खेल सबको खिला रहा हूँ, मैं खेल सबको खिला रहा हूँ। तमाम दुनिया है खेल मेरा, मैं खेल सबको खिला रहा हूँ। किसी को बेखुद बना रहा
किसी को गम में रुला रहा हूँ, अब बस ये सदमा भले बुरे का हो, कौन तुम और कहाँ से आए, खुशी है मेरी मैं खेल अपना बना बना के मिटा रहा हूँ तमाम दुनिया खेल सब को करा रहा हूँ। भगवान ने कहा ये सारी दुनिया मेरा खेल है। बलिराज ने हाथ जोड़ लिए, बहुत सुंदर है प्रभु आपका खेल, आपने हमारे साथ खेल खेला प्रभु, मुझे खुशी है प्रभु, मुझे खुशी है इस खेल में तुमने मुझे अपना खिलौना तो माना, तेरे किसी काम तो आया प्रभु, इसे हमेशा अपना खिलौना बनाए रखना। आपके द्वारा दिया गया दंड जीव मात्र के लिए वांछनीय है। हमारे माता पिता तो मोह के वशीभूत होने की वजह से हमारी विकृतियां हमारी त्रुटियां नहीं देख पाते, लेकिन आप तो हमारी माँ की भी माँ हैं, आप तो पिता के भी पिता हैं, आप हमारे अंदर आई समस्त विकृतियों को खत्म करते हैं, हमारा उपकार ही तो करते हैं प्रभु आप। मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने मुझे अपना खिलौना बनाया। जब एक बच्चे को कोई खिलौना दिया जाता है वो उसके साथ खेलता है पर सहेज कर रखता है कहीं मेरा खिलौना टूट ना जाए, लेकिन जब खिलौना टूटता है तो वो रुदन करता है, प्रभु इस खिलौने को कभी टूटने मत देना, अगर तुम्हें ठोकर लगाकर तोड़ना पड़े तो तब भी मैं इसे उपकार ही मानूंगा प्रभु, क्योंकि तुम्हारी ठोकर में भी तो कल्याण छिपा होता है, किसी का अहित नहीं होता प्रभु। अवश्य ठोकर मारना तोड़ डालना इस खिलौने को, लेकिन मैं अगर टूट गया मुझे तो कुछ नहीं होगा, फिर तुम रुदन करोगे मेरा खिलौना टूट गया मैं किसके साथ खेलूं प्रभु, किसके साथ खेलूं, आप यही कहेंगे। इसलिए प्रभु